straight path. So I'll we'll just be talking about FFA. FFA, unfortunately, with the passage of time and with the introduction of OCD, the usage of FFA has slightly decreased, and now we rely more on OCD on different aspects and different diseases and for the diagnosis and management. But still, FFA has a major role, and the main reason is because a lot of management plan that we have to do for especially diabetic retinopathy or for age-related macular degeneration, FFA, we do need results to rule out and to point out the sites where the leakages are so that we can treat them appropriately. So FFA, basically, what is FFA? It allows the study of circulation of the retina and choroid in normal or the disease states, photographs of the retina taken after the IV injection of the sodium fluorescent. Fluorescence, jo hai, iska mainly kya hai ki it is agar koi bhi jo hai substance wo absorb karta hai energy ko और उसके बाद अपना हायर एनर्जी स्टेट पे जाके फिर जब उसको रिलीज करता है कम में आने के लिए तो दैट लैंग्वेज इज मेंटेड दैट इज नोन एज फ्लोरेसेंस. इट इज बेसिकली अ फॉर्म ऑफ ल्यूमिनेसेंस. इन कॉमन मोस्ट कॉमन केसेस एमिटेड लाइट हैज अ लॉन्गर वेवलेंथ एंड देयरफॉर लोअर एनर्जी देन द एब्जॉर्ब्ड रेडिएशन. जो डाई हम इस्तेमाल करते हैं दैट इज सोडियम फ्लोरेसेंट. इट इज एन ऑर्गेनिक डाई. इट इज हैज अ मॉलिक्यूलर वेट ऑफ 376 डाल्टन्स. 80% of the dye it basically bounds to the plasma albumin, jabki baki remaining 20% wo hoti hai jo hame angiography mein nazar aati hai. The dye absorbs light in the blue range of the visible spectrum, jo ki 490 nanometer blue range mein jaata hai peak uski, and emits the light at 530 the yellow spectrum. It is metabolized by the liver and excreted by the kidneys, and most of the dye is cleared within the 24 hours. So this is basically the excitation point. The blue light 490 pe aur emit kar raha hai 530 nanometers per second. Aur ye basically hai ki camera jo hai aapka jab blue light ke filter mein se guzar ke excitation jo hai wo exciting blue light mein ja ke andar gaya, andar fluorescence isme maujood hoti hai, jiski wajah se jo emit ho rahi hai that is in the yellow green emerging, aur yahan pe aapke yellow green barrier filter hota hai jo ki usme se guzar ke fir aapke camera ke andar. So mainly the problem is कि जो हम side effects की वजह से कई दफा थोड़ा सा इसमें एहतियात कर रहे होते हैं, थोड़ा इससे invasive procedures, थोड़ा सा इसमें डर भी होता है कि जी आप जब inject करें dye को उसके अपने allergic reactions या इसमें और problems जो है होने का डर है. That is the reason कि थोड़ा सा invasive procedure होने की वजह से we avoid FFAs. कि आपको OCD की वजह से बस गए तस्वीर खिंचवाई और that's it. लेकिन इसमें जो side effects, possible side effects हैं, that is कि normally जो कुछ है जो unavoidable है, मतलब तीन ऊपर वाले जो हैं ये दीज आर अनअवॉइडेबल. आफ्टर टेंपरेरी टैन ऑफ द स्किन, रेड आफ्टर इमेज आफ्टर द फोटो फ्लैश, और डिस्कलरेशन ऑफ द यूरिन, ये अनअवॉइडेबल आपके साइड इफेक्ट्स हैं जो कि तकरीबन 100% पेशेंट में होने ही होंगे. तो उसमें अगर पेशेंट अगर आपको आप बेहतर है कि पहले पेशेंट्स को बता दें कि ये आपको प्रॉब्लम आएंगी या ये आपको महसूस होगा, उससे घबराना नहीं. क्योंकि अमूमन पेशेंट जो घर जाकर एडमिशन आए थे कि वो तो जरदान हो गए, सारा पीला हो गया, पेशाब भी पीला आ रहा है. तो यू हैव टू टेल दीज थिंग्स. Nausea vomiting जो है 2-10% है, usually transient. Rhizobiabal syncope 1%, and in my 10, I think I've been doing FFA more than 10 years now. और उसके अंदर जो है hardly I've had only a couple of thousand में एक या दो दो patients I remember थे जिनको syncope और थोड़ा सा वो unconscious हो गए थे, otherwise ऐसा कोई problem होता नहीं है. Anaphylaxis such as bronchospasm I've never seen it. अर्टिकेटरी स्किन रैश 1%, और ये मेरे एक पेशेंट के साथ हुआ हुआ है. कार्डियक एंड रेस्पिरेटरी अरेस्ट 0.01%, एंड अल्हम्दुलिल्लाह आई हैव फेस्ड इट अपटिल नाउ. सो थ्रोम्बोफ्लेबाइटिस ये अमूमन होता है कि अगर इंजेक्शन साइट आपका सही तरह प्रॉपर लगा नहीं है इंजेक्शन और लीक कर गया है वहां पे जहां पे इंजेक्ट कर रहे हैं, तो उस एरिया में थ्रोम्बोफ्लेबाइटिस हो जाता है. इसकी वजह से सॉल्यूशन एक्सट्रापोजिशन होने की वजह से इंटेंस पेन एंड डल लेकिन पेन जो है इंजेक्टेड आर्म में रहती है. So you have to be very precise while passing in a granula. So
It is always better that you keep an emergency kit along with you when you're doing an FFA, though it's very rarely used. Or बहुत ही इस maximum भी अगर कोई चीज की जरूरत पड़ती है तो hydrocortisone, that is the maximum thing जो कि कभी apply जब करनी पड़ेगी तो करिए. Otherwise, लेकिन mainly the things, these things should always be present along with you when you're doing an FFA. Injection atropine, adrenaline, able hydrocortisone, an oxygen cylinder, ambo bag, tablet tables and beta agonist. Why? The reason is basically these are for the treatment of the side effects that can occur during the FFA. In extreme bradycardia, agar ho to IV atropine may be needed. Treatment with chlorpheniramine ya able jo hai, hydrocortisone, oxygen, adrenaline, they may be required for hypertension, bronchospasm. Epinephrine to reduce the allergic response. A beta agonist also may be used to relieve the breathing symptoms. Cardiopulmonary resuscitation for the cardiac arrest, very rarely required. We started, I've been doing this for a long time now, basically our studies bhi, we continue chal rahi hai. So we started giving patient able prophylactically before the starting of the procedure. And uski wajah se we've seen that even the nausea or vomiting ke jo ek side effects se, that have been reduced quite amazingly, or isme hardly now one or you can say one in 200 jo hai patients mein jo hai wo they complained of thoda sa nausea. Vomit, I think I've only seen it in once or twice. Syncope, I've seen two patients in which they were both diabetic and they did not take breakfast and thoda sa ek procedure ka cough aur usme wo uska element zyada tha aur hypovolemia or hypo basically glycemia ki wajah se unka syncope, not as a result of the drug. So this is the study is still being conducted and I'm basically giving all my patients prophylactically injection able 15 minutes prior to the test, and alhamdulillah with the results quite promising. Otherwise we've done it as a comparative study with the new patients jinme wo nahi dete aur unke andar jo hai almost 1 to 2%, yani ki har 100 mein 2 ya 3 patients mein vomiting ka episode lazmi aata tha. So allergy skin test jo amuman ye kehte hain ki aap ye thoda sa allergy ke fluorescent dye inject kar lenge, they have not proved to predict any fluorescent reactions ki the patient ko hoga ya nahi agar aap dete bhi hain. And a lot of studies have been done aur usme ye abhi tak koi aisa prove nahi ho saka ki prior to this test agar aap fluorescent de dete hain thodi si allergy check karne ke liye to wo patient mein fluorescent ka reaction nahi hoga. Contraindications, there are no absolute contraindication, but care should be taken, especially if the patient has any adverse reaction previously. Or usme agar aapne kabhi kiya tha, usme hua tha, usme contraindicated hai. Caution is to be exercised in the patient with a history of bronchial asthma, and to some extent contraindicated patients with hypersensitivity or fluorescent sodium or any other ingredients in this product. Deranged renal profile, yeah, renal failure, may we have to be a little cautious. It's not contraindicated, but we have to be a little cautious because it is to be excreted through the kidneys. So, it's a little bit of a sir, I prefer ke, urea less than 60 or 40 tak to normal hai urea, or creatinine to 1 hai. The creatinine 2 se niche niche ho, better hai, or 4, but 50-60 se bhi agar urea gaya hota to itna pasta nahi hota. मतलब लेकिन जो पेशेंट्स अमूमन इसमें से जो पेशेंट्स आपके जितना बहुत ज्यादा डिरेंज है दे आर इवन आई हैव डन इवन एफएफए ऑन द पेशेंट्स जो कि उसके ऊपर है किडनी डायलिसिस के ऊपर है तो उनने भी किया हुआ है तो इसमें कोई इशू होता नहीं है. द मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप इज बेसिकली टेकिंग अ कंसेंट फॉर्म. ये क्योंकि इट्स अ स्लाइटली इनवेसिव प्रोसीजर और उसके अंदर चूंकि एक आप डाई इंजेक्ट कर रहे हैं जिसकी दो के वेरी लेस कॉमन मतलब है उसकी कॉम्प्लिकेशन, बट स्टिल ऑलवेज बेटर टू हैव अ कंसेंट फॉर्म साइन बाय द पेशेंट. एंड प्राइवेट सेक्टर में तो डेफिनेटली मैं लाजमी करवाता हूँ, गवर्नमेंट सेक्टर में भी हमने एक अभी फॉर्मेट कर रहे हैं उसको, बिकॉज आई चेंज माई प्लेस फ्रॉम गंगाराम टू हेयर और यहाँ पे एक कंसेंट फॉर्म इसका जो है वो बना रहे हैं. सो ऑलवेज गिव अ रिटन कंसेंट टू द पेशेंट बिफोर स्टार्टिंग द प्रोसीजर. Always ask for drug allergies. Inquire regarding any renal or systemic disease. Describe in detail the procedure. आपने patient को पहले ही बता देते हैं, patient को जो एक थोड़ा सा dilemma या थोड़ा सा आपको डर खौफ है procedure, तो यही होता है कि जी अब होगा क्या.
आप एक दवाई लगाएंगे फिर क्या होगा, मतलब उसके दिमाग में एंजियोग्राफी से एंजियोग्राफी हार्ट के एक इंप्रेशन चल रहा होता है कि पता नहीं उसकी तरह की कोई चीज़ है, लेकिन अगर आप उसको स्टेप्स में बता दें कि हमने सिर्फ तस्वीरें खींचनी है, आपने बैठना है और ये दवाई जाएगी और आप यहाँ पे चेहरा रखकर तस्वीरें खींचते रहेंगे, फ्लैश आपकी आंखों में आता रहेगा, तो थोड़ा सा कंफर्टेबल हो जाता है। प्लस एबल का सेकंड जो बेनिफिट जो हमने देखा वो ये कि एबल थोड़ा सा स्लाइटली सेडेटिव के तौर पे भी काम करता है, जिससे पेशेंट का जो रिदमियाज या थोड़ा एंग्जाइटी लेवल है वो भी थोड़ा सा कम हो जाता है। एलैबोरेट द पॉसिबल कॉम्प्लिकेशंस एंड एक्सप्लेन द कॉन्ट्राइंडिकेशंस। सिंपल प्रोसीजर जो है वो ये कि 5 ml आपकी है 10% फ्लोरोसेंट दैट इज इंजेक्टेड एज अ बोलस, प्रेफरेबल एंटीक्यूबाइटल बट आप उसके बाजू में कहीं पर भी आपकी पेन में भी इंजेक्ट कर सकते हैं। Eye is illuminated using the blue light produced by the blue filter. The fundus is viewed through a yellow filter. The fluorescent dye within the retina and choroidal blood vessels absorb the blue light and emits yellow light. And this light is going to filter in your filter and then this will basically catch it. So this is basically in the arm, not in the antecubital. So it can be given in the arm also. So it's the liver problem with the patient. You metabolized. अमूमन सर लिवर डिजीज के पेशेंट्स में बहुत ज्यादा एफ एफ ए की कोई जरूरत नहीं पड़ी, सच्ची बात मतलब इंडिकेशन है और उसको हेपेटाइटिस का प्रॉब्लम भी, हेपेटाइटिस वन में तो बहुत असर किया, कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है उसके साथ, कभी नहीं है मतलब हेपेटाइटिस का मैं हिस्ट्री में ले लेता हूँ, मैं पूछ लेता हूँ, लेकिन उसके साथ ऐसा कहूँ कि लिवर के बाद में कोई प्रॉब्लम आया हो नहीं, उसके लिए कोई ऐसे। So before starting the procedure, we should know a little bit about the circulation. Okay, what is basically the main ocular circulation? और इसमें आपके क्या main factors हैं जिसको आपने check करना है? So what, how the dye would go into the eye? कौन से barriers हैं जिनमें से वो उसने गुजरना है या नहीं गुजरना? और उसके accordingly, what are the expected results? ये main चीजें जिसपे हमने चलना है। So mainly two आपके vascular system है, retinal and the choroidal. They are separated by specialized pigmented monolayer of retinal pigment epithelium. The choroid and its vasculature lie posterior to the RP. The degree of the pigmentation and the pathological changes in this pigmented layer markedly influences the choroidal angiographic appearance. Jitna zyada pigmented hoga, utna aapka thoda dull hoga. Matlab usme view aapke aayega. Two main barriers hain, jinme se dye ne normally leak nahi karna chahiye, lekin agar koi abnormality hogi to in barrier mein se dye leak karke vessel mein se bahar aayegi aur aapko appreciate hoga ki yahan pe koi pathology hai. The outer retinal barrier and the inner retinal barrier. Outer retinal barrier is basically formed at the retinal pigment epithelial cell layer and functions in part to regulate the movement of the solutes and nutrients from the choroid to the subretinal space. So this is basically at the level of the RP. ये आउटर रेटिनल बैरियर है, जबकि इनर रेटिनल बैरियर है ये आपके रेटिनल वेसल्स जो हैं उनके अंदर जो आपका है दैट इज द बैरियर। इट कंप्राइजेस ऑफ अ सिंगल लेयर ऑफ नॉन फेनेस्ट्रेटेड एंड द रिले सेल्स व्हिच हैव वेरी टाइट जंक्शंस यहां पे। सो दिस इज द नॉर्मल एंजियोग्राफ एंड इन ऑर्डर टू व्हेन वी स्टार्ट एन एफएफए और व्हेन यू आर डूइंग एन एफएफए यू शुड नो द डिफरेंट फेजेस जिसमें से आपकी डाई से गुजरना है, और हर फेज की अपनी एक सिग्निफिकेंस है, वो इम्पोर्टेंस है क्योंकि वो हर फेज के हिसाब से आपने जो डिजीज जो भी आपने पैथोलॉजी को रूल आउट करना है उसके अकॉर्डिंगली आपको वो फेज इम्पोर्टेंट है, क्योंकि अगर आप कोरोइडल डिजीज को कोई भी रूल आउट करना चाह रहे हैं जैसे एएमडी है, सीएसआर है, पिगमेंट एपिथेलियल डिटैचमेंट्स है, सीएनवीज है, उनके लिए आपको जरूरी है कि कोरोइडल फेज को यू हैव टू टेक अ मतलब गुड क्वालिटी पिक्चर ऑफ द कोरोइडल फेज, और आपको फिर आइडिया अगर होगा कि कितने मिनट्स के बाद या कितने सॉरी कितने सेकंड्स में कोरोइडल फेज स्टार्ट हो जाएगा और कब खत्म हो जाएगा, और उस दौरान ही अगर आप वो पिक्चर ले लेंगे तो फिर आपको रिजल्ट्स है इंटरप्रेट करने में और रिजल्ट्स के आने में आसानी रहती है। सो वी हैव द कोरोइडल फेज, द अर्लीस्ट फेज, द आर्टेरियल फेज, अर्ली आर्टेरियो वेनस फेज, द एवी फेज, रीसर्कुलेशन एंड द लेट फेज, दीज आर द डिफरेंट फेजेस जिसमें से डाई गुजर के जा रही होती है। ये दिस इज बेसिकली द नॉर्मल टाइम पीरियड के जिसके अंदर से वो डाई गुजर रही होती है। One way, मतलब जब आप इंजेक्ट करते हैं, इंजेक्ट करने के फौरन बाद यू हैव द कोरोइडल फेज जिसमें 10 सेकंड्स के अंदर अंदर कोरोइडल फेज आ जाता है, 10 सेकंड्स के बाद देन वी हैव द आर्टेरियल फेज व्हिच इज अबाउट 10 टू 12 सेकंड्स, आर्टेरियो वेनस फेज 13 एक सेकंड के ऑलमोस्ट वक्त फेज से आगे चलता जाता है 13 सेकंड, अर्ली वेनस 14 से 15 सेकंड पे आ जाता है, मिड वेनस फेज 16 से 17 सेकंड, और लेट वेनस फेज जब आपके कंप्लीटली डाई ऑल वेन्स और ऑल स्मॉल कैपिलरीज में चली जाती है दैट इज अबाउट आफ्टर कमिंग इन द कोरोइडल फेज 20 से 25 सेकंड में कवर हो जाता है, और लेट फेज वो 5 मिनट उसके बाद शुरू हो जाता है। सो दिस इज बेसिकली जस्ट अ
डायग्राम ऑफ डिफरेंट फेजेस जिसमें हम दिखा रहे हैं ये रेड फ्री पहला जो आपकी ए है दैट इज द रेड फ्री देन वी हैव द कोरल आपके जो है ये बिफोर द डाई हैज कम इनटू द कोरल कोरल फेज में आपको सिंपल पैचेस के अंदर वो नजर आता है और सम अमाउंट ऑफ डाई हैज एंटर्ड इनटू द आर्टरी आर्टेरियल फेज में आर्टरीज आर फिल्ड अप बट द वेन्स आर स्टिल एम्प्टी आर्टेरियो वेनस फेज में आपका ये अर्ली आर्टेरियो वेनस फेज में जो फर्क है लेट वेनस से वो ये क्या है जो वेन्स हैं दे आर नॉट कंप्लीटली फिल्ड अप उनका जो वॉल्स है दे आर स्टेन्ड बट दे हैव नॉट बीन कंप्लीटली फिल्ड अप यट जो लेट वेनस फेज है उसमें द डाई इज कंप्लीटली फिल्ड अप उसके बाद में बाकी जो फेजेस है अब यही चीज ये थोड़ा सा इसमें दिखाया जो कि एक पेशेंट के ऊपर ही है जिसमें डिफरेंट फेजेस जो है आपको अप्रिशिएट भी होंगे दिस फोटोग्राफ इज नॉट मतलब ये सिंपल अभी डाई कहीं भी नहीं है दीज आर ऑटो फ्लोरोसेंस जो आपको नजर आ रहा है ये इसका अर्लीस्ट फेज है दिस इज अबाउट लाइक 4-5 सेकंड्स आफ्टर द डाई हैज कम इनसाइड ये अब इसका कोरोइड फेज है जिसके अंदर आप देख सकते हैं कि कोरोइड के अभी भी कुछ पैचेस हैं कि जो अभी कंप्लीटली फिल नहीं हुए आर्टरी अभी फिल होना शुरू हुई है अब चूंकि दिस बेसिकली वाज अ डिजीज ऑफ कोरोइड न्यूवैस्कुलराइजेशन चूंकि कोरोइड फेज ही वो इंपॉर्टेंट फेज है जिसे बताया गया 10 सेकंड के बाद ये शुरू हो जाएगा तो इसमें हमें अभी कोरोइड फेज में सीएमडी को लोकलाइज करना था तो हमें अर्ली फेज के अंदर उस लीकेज को पकड़ना है और ये आप तभी कर सकते हैं कि आप 10 सेकंड या 8-9 सेकंड में आप तस्वीरें लेना शुरू कर दें क्लिनिकली जब आप देख रहे होते हैं कि जो पुरानी एंजियोग्राफिक मशीन है उसमें आपने आई बॉल अंदर से देखा है मैं लास्ट में एक पिक्चर दिखाऊंगा जो लेटेस्ट वाली है नॉन मेट्रियाटिक जो कैमरास हैं उसमें एक फायदा ये कि आपके सामने एक स्क्रीन है उसमें इतना कॉन्सेंट्रेट नहीं करना पड़ रहा होता है कि बिल्कुल आप अंदर लगा के कैमरे में देख रहे हैं और आपको फौरन नजर आएगी तो तस्वीरें शूट कर देंगे प्रायर टू स्टार्टिंग द टेस्ट अगर यू हैव टू फोकस मतलब पोस्टीरियर पोल को आप अच्छी तरह फोकस रखें क्योंकि जब एक दफा डाई आने शुरू होती है तो अर्ली फेज के अंदर You are unable to pick up the dye और तस्वीर में आपको कोई चीज डिस्क वगैरह अप्रिशिएट नहीं हो रही थी डिस्क वगैरह ये सारी अप्रिशिएट होना शुरू होती है जब कोरोइड फेज में कोरोइड फिलिंग शुरू हो जाती है और अगेन जिस तरह आर्टेरियल फेज में बताया आर्टरीज अभी फिल हो रही है वेन्स खाली है लेकिन चूंकि इट्स अ कोरोइड पैथोलॉजी तो यू कैन अप्रिशिएट दिस लीकेज हैज स्टार्टेड इन दिस फेज सर बिल्कुल इसमें इंपॉर्टेंट ये कि ये आप पर डिपेंड करता है कि क्लिनिकल कोरिलेशन बहुत इंपॉर्टेंट है यू शुड नो कि आप देखने क्या चाह रहे हैं मतलब एक इंटरप्रिटेशन में सस्पिशन के साथ अगर आपके पास कोई भेजता है कि जैसे एएमडी भेजा हुआ है अब क्लिनिकली आपके जो करंट फोटोग्राफ्स आप दे रहे होते हैं शुरू में तो करंट फोटोग्राफ्स में यू कैन अप्रिशिएट कि इसके अंदर जो क्लिनिकली पैथोलॉजी ज्यादा है किस साइड पे सो मेनली व्हाट आई कॉन्सेंट्रेट इज कि जिस साइड पे पैथोलॉजी है उसको अर्ली फोकस रखना है और मुझे उसी का अगर कोरोइड फेज देना है तो मैं उसी को पकड़ूंगा दूसरी साइड पे मैं बात करता हूं अब इसी जैसे पेशेंट ने कि इस आंख में इसी पे एम्फसाइज कर रहा हूं क्योंकि इस पेशेंट की दूसरी आंख नॉर्मल ये यंग पेशेंट थी दिस वाज अ यंग फीमेल अनफॉर्चुनेटली ये जो कोरोइड न्यूवेसिस बनी है इसके दिस वाज एज अ रिजल्ट ऑफ ऑटो फ्लैश फ्लैश लाइट की वजह से इसको ये प्रॉब्लम हुई थी और दूसरी आंख इसकी बिल्कुल नॉर्मल है सो आई वुड वांट टू कॉन्सेंट्रेट ऑन दिस आई रादर देन अदर आई सो प्री क्लिनिकल थोड़ी सी असेसमेंट इट शुड बी नेसेसरी कि किस आंख के ऊपर आप एम्फसाइज करने जा रहे हैं क्योंकि आपको इतना टाइम नहीं है कि सेकंड में आप इधर से उधर शिफ्ट करें और कहीं मैं दोनों की कोरोनल और सारे फेसेस को पकड़ लूंगा जरा मुश्किल है बट नए कैमरे में कुछ हद तक पॉसिबल है वो मैं दिखाऊंगा आपको कि उसमें आप कर सकते हैं सो दिस इज अर्ली आर्टेरियल वेनस फेज इसमें जिससे मैंने बात की थी कि यू कैन सी दैट द कैलिबर द वॉल्स हैव बीन स्टेन्ड बट इनसाइड द ल्यूमेन अभी वो खाली है तो दिस इज द अर्ली आर्टेरियल वेनस फेज जबकि आर्टेरियल वेनस फेज जो होगा उसमें आपके दोनों ल्यूमेन जो है वो कंप्लीटली फिल्ड है इसी तरह आप अभी कॉन्टिन्यूसली ये देखने के लिए डाई इसमें लीकेज में फिलअप होती जा रही है और साइज इसका इंक्रीज करता जा रहा है रिसर्कुलेशन फेज जो 5 मिनट्स के बाद है डाई चूंकि एक दफा रिसर्क अपना सर्कुलेट कर चुकी है तो जो फ्लोरेसेंस है वो थोड़ी इंक्रीज हो जाएगी बट द फ्लोरेसेंस एट द पैथोलॉजिकल साइड वो स्टिल अभी भी साइज में उसी तरह है और साइज बल्कि उसका इंक्रीज कर रहा है और फ्लोरेसेंस भी इंक्रीज कर रही है और इसी तरह लेट फेज में देखें द साइज एंड द फ्लोरेसेंस बोथ हैज इंक्रीज कॉन्टिन्यूसली सो दिस इज लाइव FFA डिफरेंट फेजेस शोइंग द डिफरेंट फेजेस ऑफ द एंजियोग्राम The fovea appears black, and fovea should appear black. एक साइज आपने उसको जरूर आपने मेजर करना था कि उसका साइज है वो एक नॉर्मल साइज से ज्यादा बड़ा तो नहीं हो रहा है ब्लैकेज इज बेसिकली ड्यू टू द ब्लॉकेज बाय द बैकग्राउंड क्लोरोइड फ्लोरेसेंस बाय द इंक्रीज डेंसिटी ऑफ द जेटोफिल सो इफ यू सी द फोविया लाइक दिस डोंट एक्सपेक्ट एनी डिजीज के बीच में इस वजह से हो रहा है बट इफ द साइज इंक्रीजेस फिर वो डिजीज डेफिनेटली है The large RP cells within the, they can be more melanin and that is the reason it appears a little black.
अब आ जाते हैं कि जी आपकी ये तो हमने एक नॉर्मल फेजेस पे गुजर गए कि ये फेज क्या था कोरोडी फेज आपका बाकी सारे फेजेस आ गए. अब आपने ये दो ही इसमें चीजें इसमें कोई एबनॉर्मल ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड चीज होती नहीं है. दो मेन चीजें जिस पे लेके चल रहे हैं या हाइपर्ड है हमें कैसे पता चलेगा सर टाइम चल रहा है ना आपका टाइमर जब आप ऑन कर लो पिक आती है हमारे पास आके फोटोग्राफ आ जाती है वो जो आपके पास अगर फोर मैं आपको फोर अप सिखाऊंगा अभी आगे उस फोर अप में बेसिकली जो फोर अप आपको लगाया जाता है ना वो फोर अप होते हैं ऐसे कि जो आपके राइट अपर एंड होता है लेफ्ट अपर एंड वो पहला होगा और उस पे मूवमेंट टाइमर होता है और टाइमर में आपको वो टाइम भी दिया होगा कि ये किस टाइम की तस्वीर है सेकंड या मिनट्स जितने भी आपने वो तस्वीर ली होती है वो आपको दे रहा होता है. अगेन द अमाउंट ऑफ फ्लोरेसेंस से आपको जिस तरह मैंने अभी आपको पीछे दिखाता हूँ जो फिलिंग है ना जो कोरोनरी फेज है वो तो आपको जैसे बताया एमटी है कोरोनरी फ्लश या आर्टेरियल फेज है इसमें आपने देखा कि आर्टरीज भरी हुई है वेन्स अभी खाली है तो ये आर्टेरियल फेज है. आर्टेरियल फेज जैसे आपने फिर अगेन उसको सारे को आपने कोरिलेट करना है इस टाइम के साथ. आर्टेरियल फेज जैसे आपने कोरोनरी फेज बात की 10 सेकंड है ये 10 से 12 सेकंड के दरमियान है ये 13 सेकंड है ये 14 से 15 सेकंड है 16 से 17 सेकंड तो ये सेकंड्स में ही चल रहा है मतलब एक एक सेकंड के बाद आपने तस्वीर बार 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 फोन खींची होती है ताकि आप ये डिफरेंट चीजें कोई मतलब पिक कर सके. अगर आपके पास ये बिल्कुल एक वैसे लंटी और एक फिलअप हुई थी आर्टेरियल फेज होगा उसके बाद अगले अगर आपने जाते हैं जिसमें आपकी ल्यूमन जो है वो अंटी है बट वॉल्स जो है वो स्टेन होती नजर आ रही है तो ये अर्ली आर्टेरियल वेन्स फेज है यानी वेन्स फिलअप होना शुरू हुई है बट अभी कंप्लीटली फिल्ड अप नहीं है. प्रॉब्लम शुरू होता है जब इस फेज में आ जाते हैं कि जब आपका एवी फेज शुरू हो गया तो फिर तो सारा फिल्ड अप है लेकिन एवी फेज जो है वो अमूमन आपको जो आपने जो कैप्चर करना होता है वो फाइंडिंग दैट इज बिटवीन 5 मिनट्स टू मतलब 2.5 से 2 मिनट से लेके 5-6 मिनट तक वो आपका एवी फेज चल रहा होगा वो एक ही तरह की पिक्चर्स ऑलमोस्ट आ रही होगी. हाँ जो एबनॉर्मल पैथोलॉजिकल चीज है वो चेंज होगी उसमें चेंजेस जहां पे लीकेज है वो लीकेज की इंटेंसिटी या ल्यूमिनेंस या साइज वो चेंज हो रहा है वही चीज है जिसको आपने नोट करना है. अब आपको इससे गर्ज नहीं है कि वेसल्स में कितना भरा हुआ या नहीं है अब आपने बेसिकली उसकी अमाउंट ऑफ लीकेज को नोट करना है क्योंकि वो आपको बताएगी कि वो लीकेज जो वेसल की लीकेज है या वो लीकेज स्टेनिंग है या फूलिंग है या क्या है उसको फिर बेसिकली इसके ऊपर फिर कॉन्सेंट्रेशन आपकी ज्यादा हो जाती है कि इसको. अब जिस तरह देखा कि आपने ये देखा कि ये लीकेज है उसको उस पर ना सिर्फ डाई पिकअप कर रही है बल्कि फ्लोरेसेंस भी बढ़ रही है और साइज भी बढ़ेगा और आगे जाके देखेंगे कि ये फ्लोरेसेंस भी ज्यादा प्रोमिनेंट होगी थोड़ा सा साइज भी और एंड स्टेज में जब जाएंगे तो अगेन बॉर्डर उसके कहां से कहां तक ये दोनों आपस में ऑलमोस्ट अब मिल गए हैं और फ्लोरेसेंस बाकी सारी डाई निकल गई है बट यहाँ पे फ्लोरेसेंस एंड तक अभी मौजूद है. ये जो तस्वीर है दैट इज अबाउट 15 मिनट्स के बाद की तस्वीर है जिसमें ऑलमोस्ट डाई सिर्फ डिस्प्ले रहनी चाहिए बाकी वेसल में से ऑलमोस्ट निकल गई होती है लेकिन इस एरिया में अभी भी ब्राइट और ल्यूमिनेशन मतलब उसकी ल्यूमिनेंस ज्यादा है. सो एब्नॉर्मल की हम बात करें तो दो एब्नॉर्मलिटीज है एक हाइपरफ्लोरेसेंस है एक हाइपो ये दो मेन चीज है जिसको आपने लेके चलना और सारा जो एंजियोग्राम है वो इसी के ऊपर डिपेंडेंट है. हाइपरफ्लोरेसेंस के आइदर इट कुड बी अ लीक either it could be a transmission increase or it could be an abnormal vessel. तीन चीजें हैं इनमें से कोई एक चीज हो सकता है. अब लीक क्या है लीक आपका हो सकता है कि कोई एक डिफाइंड स्पेस के अंदर फूलिंग हुई है या कोई एक टिश्यू है जिसने डाई को टेकअप किया है और उसकी स्टेनिंग हुई है ये दो मेन चीजें हैं लीक की. उसके बाद अगर हम आते हैं तो ट्रांसमिशन इंक्रीज है ट्रांसमिशन इंक्रीज क्या है कि उस एरिया में आपकी जो डाई है जो कि नॉर्मली नहीं ट्रांसमिट होनी चाहिए थी लेकिन वो ट्रांसमिट हो रही है जिसको हम कहते हैं पिगमेंट एपिथेलियल विंडो डिफेक्ट की वजह से. तो इनको हम विंडो सिंपल विंडो डिफेक्ट भी लिखा जाता है कि विंडो डिफेक्ट है इसकी वजह से और ये अमूमन आपके ड्रूजन्स या आपके रेटिनल पिगमेंट एपिथेलियल की कोई एब्नॉर्मलिटी है उसकी वजह से. और अगर एब्नॉर्मल वेसल है तो एब्नॉर्मल वेसल डिपेंडेंट है कि कौन सी एब्नॉर्मल वेसल है उसको आपके साइड को देखना है कि रेटिनल है सब रेटिनल है या कोई ट्यूमर है कि जिसके अंदर कोई एब्नॉर्मल ये डिफरेंट एग्जाम्पल्स हैं कि जिस तरह हमने बात की कि आरपी की अगर एट्रोफी है तो आरपी के एट्रोफी में जो डाई टेकअप होगी जिसको हम विंडो डिफेक्ट कह रहे हैं वो ये है जिसके अंदर आप देख रहे हैं कि नॉर्मल अगर आरपी सेल्स वो एक नॉर्मल साइज के हैं तो ये जो डिफेक्ट भी दे दिया होगा तो क्रोनिक फेज के अंदर से जब डाई गुजर रही होगी उसी वक्त ये टेकअप भी कर देगा उसको तो ये विंडो डिफेक्ट है. लेकिन इसमें और जो क्रोनिक न्यू वेसल है उसमें फर्क ये होगा कि इसका साइज और फ्लोरेसेंस एक लिमिट में पहुंच के उससे ज्यादा नहीं बढ़ेगा उतना ही रहेगा थ्रू आउट उतना ही रहेगा जिसकी वजह से हम ये कहते हैं कि ये विंडो डिफेक्ट है.
जबकि अगर हम बात कर रहे हैं कि जी पूलिंग की, पूलिंग का मतलब ये कि पूल के अंदर एक आपकी फिक्स बाउंड्री है, उस बाउंड्री के अंदर वो डाई जो है वो एक पॉइंट से लीक होना शुरू हुई है और उस बाउंड्री के अंदर वो फिलअप होती रहेगी यहाँ तक के उसको कवर अप ना करे। जिस तरह पिगमेंट एपिथेलियम डिटैचमेंट होती है, ये नीचे दिखाया हुआ है कि पिगमेंट एपिथेलियम डिटैच हो गया है, तो ये वो उसकी एक कैविटी है जिसके अंदर उसने फिलअप होना है, उसके अंदर वो फिलअप होता रहेगा और आपको डिमार्केटेड बाउंड्री वॉल उसकी नजर आएगी, उसकी जो है साइज इंक्रीज नहीं करेगा एक सर्टन पॉइंट से आगे, लेकिन ल्यूमिनेंस इंक्रीज करती जाएगी क्योंकि उसके अंदर ये फ्लोरोसेंस भरती जाएगी। इसी तरह अगर सेंसरी रेटिना के अंदर है डिटैचमेंट, अगर आपके इसकी ये भी आपने है और साथ में पिगमेंट एपिथेलियम भी थोड़ा सा डिटैच है जैसे सीएससीआर के अंदर होता है, तो उसके अंदर भी आपका ऑलमोस्ट एक डिफाइंड बॉर्डर होगा, लेकिन उसकी जो फिलिंग है वो थोड़ी सी डिफरेंट होगी, वो आगे मैं आपको बताऊंगा कि वो किस तरह डिफरेंट है। आगे बात है कि मेन चार अब दो चीजें और आ जाती है जिसका हमने बात की थी कि एक लीकेज ऑफ द डाई हो सकती है। लीकेज के अंदर क्या है कि आपकी डाई कोई भी वेसल के अंदर से जब गुजरी है या कोई भी ऐसी एबनॉर्मलिटी है कि जहां जिस पॉइंट में, क्योंकि हमारी डाई से गुजरना वेसल्स में से ही है, वेसल्स में से जब गुजरनी होती है वहां पे जाके किस पॉइंट पे पहुंच के वो लीक करेगी या कहां से वो लीकेज होगी वो डिपेंडेंट है कि वो वेसल एबनॉर्मल है या नहीं है। न्यू वेसल्स जो है जितनी भी है वो आर दे आर प्रोन टू लीक, कोई भी न्यू वेसल है बेशक वो रेटिना की न्यू वेसल है बेशक वो कोरॉइड की न्यू वेसल्स है, दे विल लीक। सो यू हैव टू बी वेरी प्रिसाइज और उसके साइज और उसकी सारी चीजों को आपने देखा होगा। So, अगर लीकेज ऑफ द डाई है इनटू द सेंसरी रेटिना जिसका सिस्टॉइड मैक्यूलर डीमा है वो आपका उसमें अगेन साइज बहुत ज्यादा इंक्रीज नहीं करेगा लेकिन ल्यूमिनेंस इंक्रीज करेगी क्योंकि वो स्टेन कर रहा है। लेकिन अगर डाई लीक कर रही है वेसल्स में से तो वेसल्स में से जो साइज है ना सिर्फ साइज इंक्रीज करता है बल्कि ल्यूमिनेंस दोनों इंक्रीज करती रहती है उस एरिया में, वो आपको अप्रिशिएट होता है। और इसी तरह ड्रूजन में ये स्टेनिंग है कि ड्रूजन टेक अप द डाई बिकॉज ऑफ द रेटिनल पिगमेंट एपिथेलियल डिफेक्ट और इस डिफेक्ट की वजह से आपका अगेन बॉर्डर उनके डिमार्केटेड रहेंगे, उनके बॉर्डर उस बॉर्डर से आगे वो एक्सटेंड नहीं करेगा और ल्यूमिनस भी जो है एक सर्टन पॉइंट से आगे नहीं जाएगी। सो ये आपके विंडो डिफेक्ट्स में होते हैं जो ड्रूजन्स डाई टेकअप करते हैं, उनमें बॉर्डर उनके क्लियर होंगे डिमार्केटेड होंगे, बीच में आपको जो है हाइपोफ्लोरोसेंट एरिया जो डाई का बगैर का एरिया वो नजर आता रहेगा और उनकी ल्यूमिनस भी एक खास पॉइंट से आगे नहीं जाएगी। हाइपोफ्लोरोसेंस उसमें दो चीजें आ जाती हैं, एक ब्लॉकिंग या जिसको हम मास्किंग भी कहते हैं। मास्किंग मतलब कि एक चीज के ऊपर आपने एक और चीज रखी है जिसकी वजह से नीचे जो चीज पड़ी है उसका आपको अंदाजा नहीं हो रहा कि वो डिफेक्ट कितना है और उसमें कितनी एबनॉर्मलिटी है। दूसरी चीज है फिलिंग डिफेक्ट या एबनॉर्मल वेसल जो कि वहां पे इस्कीमिया या बंद हो चुकी है, वहां पे आगे वो ब्लड पहुंच ही नहीं रहा क्योंकि ब्लड इज द साइट पे जो कि लेके जा रहा है फ्लोरोसेंस को, ब्लड अगर जाएगा नहीं तो वो एरिया स्टेन नहीं होगा, वो एरिया आपको फिल्ड अप नहीं होगा, वो एरिया आपका फ्लोरोसेंस नहीं देगा। सो ये दो मेन चीजें हैं जिसको आपने मेन देखना होता है जो हाइपोफ्लोरोसेंस की कॉजेज है, आइदर इट्स ब्लॉकिंग या मास्किंग इसको हम कहते हैं या फिलिंग डिफेक्ट है। अब क्यों हो सकते हैं वो जो आपका ब्लॉकिंग है दैट मे बी एज अ रिजल्ट ऑफ अ पिगमेंट, कोई पिगमेंट पड़ा हुआ है जिसने डाई को टेकअप नहीं किया, उस पिगमेंट के नीचे जो भी वेसल्स होगी वो आपको पिकअप नहीं होगी, वो आपको एरिया हाइपोफ्लोरोसेंट नजर आएगा। इसी तरह अगर कोई एक्सुडेट पड़ा हुआ है, कोई एरिया जहां पे एडिमा है या ट्रांसुडेट है या कोई और एनी अदर एब्डोमिनल मटेरियल कोई ऊपर पड़ा हुआ है तो उसकी वजह से नीचे से जब डाई गुजरी है वो आपको अप्रिशिएट नहीं होगी। जबकि दूसरा हमने बात की थी कि फिलिंग डिफेक्ट आपका दो तरीका से हो सकता है, या रेटिनल या सबरेटिनल। रेटिनल में है तो रेटिना की आर्टरी वेन या कैपिलरी बेड है वहां पे फिल नहीं होगी, वो अक्लूडेड है, द वेसल इज अक्लूडेड टू डू व्हाटएवर द पैथोलॉजी और उसकी वजह से वहां पे डाई पहुंच नहीं रही। और अगर सब रेटिनल है तो वहां पे आया टिश्यू प्रेजेंट ही नहीं है या वो प्रिफ्यूज नहीं था। सब रेटिनल में अगर हम बात करें हम बेसिकली कोरॉइड की बात कर रहे हैं, तो कोरॉइड या तो वहां पे एब्सेंट है सच एज दोस पेशेंट्स के जिसमें आपका कोरॉइडल सब पेशेंट जैसे कि कोरिडर्मिया है या हाई मायोप्स हैं कि जहां पे कोरॉइड प्रेजेंट ही नहीं है, अगर कोरॉइड है ही नहीं तो वो फिल अप ही नहीं होगा, तो जब फिल ही नहीं होगा तो आपका हाइपोफ्लोरोसिस ये आपका शुरू में कर रहे वो अभी मैं तस्वीरों में भी आपको दिखाऊंगा, या ये कोरॉइड फिल अप ही नहीं होगा ड्यू टू एनी पैथोलॉजी कोरॉइड के अंदर वेसल के अंदर वो जा रही है। जो लॉस ऑफ टिश्यूज है जिस हमने बात की कोई डिस्ट्रॉफीज है या डिजनरेशन है जिसमें आपकी मायोपिक डिजनरेशन है या कोई डिस्ट्रॉफीज है जिसके अंदर ये सारा तो इसी तरह दिखाया। अब इसमें जो इंपॉर्टेंट चीज है कि ये लेवल क्या है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट आ जाता है कि ये जो ब्लॉकिंग हो रही है, ये जो मास्किंग है, ये किस लेवल पे है। इफ यू कैन अप्रिशिएट द ब्लड वेसल्स देन डेफिनेटली द व्हाटएवर द ब्लॉकेज इज दैट इज सब रेटिना, रेटिना की लेयर के नीचे है। और अगर आपकी
वेसल भी इन्वॉल्व है, वेसल में भी आपके कॉन्टिन्यूटी में डिस्ट्रक्शन आ रही है. इट मीन्स तो जो भी आपके ब्लॉकेज का इफेक्ट आ रहा है, जो ब्लड है या कोई सोर्स जो भी है, दैट इज विद इन द रेटिनल लेयर. तो ये इंपॉर्टेंट चीज इस हाइपोफ्लोरोसिस के अंदर नोट करने वाली है, क्या वेदर इट्स सबरेटिनल और वेदर इट इज रेटिनल. और अगेन जिस समय का सबरेटिनल में वेसल्स आपके उसके ऊपर से गुजरती हुई नजर आएंगी, जबकि रेटिनल के अंदर वो अप्रिशिएट नहीं होंगी. अगेन नॉन प्रिफ्यूजन की हम बात कर रहे थे, नॉन प्रिफ्यूजन में थोड़ी सी और इंपॉर्टेंट चीज ऐड अप इसमें कर लें, वो ये कि जब भी आप नॉन प्रिफ्यूजन एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं कि ये एरिया जहां पे ब्लड जा ही नहीं रहा, इस एरिया की जो आगे माइक्रो कैपिलरीज थी जो जानी चाहिए थी वो नहीं पहुंची, जिसकी वजह से हाइपोफ्लोरेसेंस आ रही है, उसमें अमूमन जो मेन ब्रांच जहां तक जा भी रही होती है उसके बॉर्डर जिस तरह आप ये देख रहे हैं उसमें वैस्कुलाइटिस का एलिमेंट डेफिनेटली होता है और वो फजी एक अपीयरेंस दे रही होती है. इस तरह की जब इस तरह की फजी अपीयरेंस जा रही होती है तो उसके आसपास अमूमन आपको कोई ना कोई एबनॉर्मलिटी लाजमी मिल जाती है. तो दिस इज बेसिकली हाइपोफ्लोरेसेंस as a result of ischemia or as a result of capillary non-perfusion या capillary dropout. लेकिन ये जो है, ये आप जो देख रहे हैं, ये जो आपको vessels नजर आ रही हैं, these are basically the choroidal vessels. And this is a patient of choroidalmia जिसके अंदर choroid irregular abnormal है. और जहां जहां choroid नहीं है, वो basically sclera है आपका है. लेकिन sclera में चूंकि dye take up नहीं हुई हुई, तो you will not be able to see the sclera. You can only see the choroidal vessels जो कि इसमें से गुजर रही हैं. और ऊपर जो वेसल्स मोटी आपको नजर आ रही हैं, दीज आर बेसिकली द रेटिनल वेसल्स. तो बीच में जो आपको ये एरिया हाइपोफ्लोरेसेंट है, ये कोरोनल वेसल्स का कुछ है, लेकिन ये जो मेन वेसल्स दिस से निकल रही हैं, ये रेटिना की वेसल्स हैं जो कि अप्रिशिएट हो रही हैं. सो नाउ वी गो कम टू कि आपने इंटरप्रेट जब करना है तो आपने बेसिकली किस तरह करना है, आपने क्या क्या चीजें जिसको नोट करना होता है और आपने इसको कमेंट कैसे करना है. और द स्टार्ट मतलब अमूमन एफएफए के लिए जब आप किसी पेशेंट को भेजते हैं, आई ऑलवेज आस्क देम कि यू विल थोड़ी सी एक ब्रीफ हिस्ट्री उसकी, थोड़ी सी आप पेशेंट की लाज में देखें, व्हाट आर योर इंटेंशन, व्हाट डू यू वांट टू गेट आउट ऑफ इट, मतलब व्हाट आर यू लुकिंग फॉर, मेनली क्या चीज है. क्योंकि अ लॉट ऑफ टाइम्स के हम नॉर्मली व्हेन डूइंग एन एफएफए वी कंसंट्रेट ऑन द पोस्टीरियर पोल, कि आपको जो पोस्टीरियर पोल है वहां पे एंजियोग्राफी के दौरान में आपने देखा होता है कि पोस्टीरियर पोल में मैकुला ठीक है या आसपास उसके ठीक है. लेकिन अ लॉट ऑफ टाइम्स इसमें मैं आगे दिखाऊंगा कि पेरिफेरी को हम इग्नोर कर देते हैं क्योंकि प्रॉपर हिस्ट्री नहीं होती. अगर पेरिफेरी को हम इग्नोर कर दें, कई दफा पैथोलॉजी पेरिफेरी में पड़ी होती है और एफएफए में अगर आप पेरिफेरी को करना जरा थोड़ा सा मुश्किल होता है, पेशेंट को फोकस करना और हमें फोकस करना मुश्किल होता है. लेकिन ऑलवेज इंडिकेट के मतलब पेशेंट को जब आप गाइड मतलब कोई भी रेफर करें तो जरूर रेफरेंस में थोड़ा सा लिख दें कि विच एरिया यू वॉन्ट टू रूल आउट, विच एरिया यू वॉन्ट टू फाइंड द एबनॉर्मलिटी. सो कमेंट ऑन द रेड फ्री फोटोग्राफ, इंडिकेट द फेज ऑफ द एंजियोग्राम, इंडिकेट एनी हाइपर या हाइपोफ्लोरेसेंस या एनी डिले इन द फिलिंग, indicate any characteristic features या indicate any change in the area of intensity of the fluorescence. ये आपकी कुछ चीजें जिसको देखना है. जो successful interpretation है उसमें तीन points हैं mainly जिसको आपने देखना है. पहली चीज जो आप खुद कर रहे हैं FFA या कोई भी बंदा खुद करने जा रहा है तो थोड़ा सा background knowledge of the disease और pathology का होना लाजमी है. वो आपको थोड़ा idea होना चाहिए कि कौन सी pathology किस level पे होती है और उसमें क्या abnormalities produce होती हैं जिसकी वजह से आप उसको pick up कर सकते हैं. So they require a normal and pathological anatomy of the retina, the retinal pigment epithelium and the choroid is required. Recognition of the typical appearance and the flow of dynamics, normal appearance आपको पता होना चाहिए कि normally dye जो गुजर रही है वो कैसे गुजरती है, उसमें कैसे appearance आ रही है, वो आपको पता करना चाहिए, और especially the retina and the choroidal vessels. और फिर आखिर में सबसे important वो ये आया था कि appreciation of the spectrum of the angiographic patterns associated. कुछ diseases जो है उनके specific pattern. अगर आपको वो पैटर्न दिमाग में है तो आपको हमेशा वो कभी मिस नहीं होते. वो अभी मैं आगे भी दिखाऊंगा कि वो पैटर्न स्पेक्ट्रम जो पैटर्न्स है वो कैसे है. जैसे ये कुछ अगर फोटोग्राफ की बजाय हम सिर्फ डायग्रामेटिकली देखें तो ये कुछ पैटर्न ऐसे हैं कि जो कि हमेशा कुछ डिजीजेस के पैथोजेनिक होते हैं. तो अगर ये आपको नजर आएंगे तस्वीर में भी दिखाएगा तो आपको एक्सपेक्टेड होगा ड्यूरिंग एफएफए में ये चीज मुझे मिल जाएगी. ये फ्लावर पेटल स्पेसिफिक एरिया आर्ट जो हो गया बॉर्डर वाइज ये दिखाता हूँ. तो मोस्ट लाइकली इट इज आइदर अ पिगमेंट एपिथेलियल डैशमेंट या सीएसआर.
ठीक है, ये दो चीजें आप ध्यान में रखें। अगर वो बॉर्डर उसके पर स्पेसिफिकली आपको सर्कमस्क्राइब्ड है, हाइपोफ्लोरेसेंस है और ये पूरा फिलअप होता है, तो उसको ध्यान में रखिएगा, दिस इज मोस्ट लाइकली वो। और अगर फजी थोड़ा इस एरिया में आपके फिलअप होते हैं लेकिन थोड़ा बॉर्डर उसके फजीनेस और बाहर की तरफ एक्सटेंड कर रहे हैं, देन इट मे बी अ न्यूवेसल, इट मे बी अ कोरोनल न्यूवेसल। आगे चले फ्लावर पैटर्न, सिंपल ऑलवेज रिमेंबर इट इज सिस्टोइड मैक्युलरी मायोसिस सीएम, लेकिन पिक कब होगा लेट स्टेज, नेवर एक्सपेक्ट अ सीएमए टू बी फिल्ड अप इन अ अमूमन पेज ऑफ होता है कि 6-7 मिनट में करके छोड़ दिया जाएगी, कुछ भी नहीं है, बिल्कुल नॉर्मल रहना, और ये अमूमन आते ही 12-14 मिनट के बाद है और फिर फिलअप होकर आपको चेक होता है कि ये आपका जो सिस्टोइड अगर कोई मॉडरेटली साइज राउंड ओवल लीजन है, पेरिफेरी पे हाइपोफ्लोरेसेंस दे रही है, उसके अंदर आपको न्यू वेसल्स आ रही है, उसके अंदर आपको वेसल्स काफी सारी और भी नजर आ रही है, आइदर सस्पेक्ट कोरोनरी नेवस, मैलिग्नेंट मेलानोमा और रेटिनोब्लास्टोमा। अगर हाइपोफ्लोरेसेंट एरिया इसी तरह इसके अंदर और रेटिनल वेसल्स अप्रिशिएट नहीं हो रही, तो व्हाट इट मींस कि ये जो भी हेमरेज है दैट इज विद इन द रेटिनल लेयर्स, तो मोस्ट लाइकली क्या है, इट मे बी अ ब्रांच वेन ऑक्लूजन और इट मे बी अ साइटोमेगालोवायरस रेटिनाइटिस। इसी तरह अगर हाइपरफ्लोरेसेंट विद इररेगुलर बॉर्डर्स, ठीक है जी, तो क्लिनिकली सिग्निफिकेंट मैक्युलर एडिमा। और आगे चले एक पूरा आपका एरिया हाइपोफ्लोरेसेंट आ रहा है और वेसल्स अगेन उसके नीचे हैं अगर, तो मोस्ट लाइकली इट इज अ ब्रांच वेन, कोई एक कॉर्डन ब्रांच वेन ऑक्लूजन है, पूरा आपका वो हेमी वेन ऑक्लूजन। If you can appreciate a hyperfluorescent area in different quadrants, और जो size irregular है और size increase कर रहे हैं, fluorescence भी increase कर रही है, और उसके साथ associated hypofluorescent retinal area भी नजर आ रहे हैं, तो most likely it is a new vessel with a capillary drop mode. New vessel की जब हम बात करते हैं, new vessel यहाँ पे है तो उसके आसपास area में capillary drop mode या hypofluorescence लाजमी आनी चाहिए। तभी वो न्यू वेसल बनी है ना, उसको फिल अप करने के लिए, उसको कॉम्पनसेट करने के लिए वो न्यू वेसल बनी है, तो तभी मुमकिन होगा कि अगर वो आपका हाइपोफ्लोरेसेंट एरिया उसके साथ आएगा। और अगर सिंपल हाइपोफ्लोरेसेंस इन द मैक्युलर रीजन, स्पेशली अ पेशेंट ऑफ डायबिटीज विद अ अननोन रीजन ऑफ विजन लॉस, तो ऑलवेज एक्सपेक्ट। और अगर आपका ये जो बात कर रहे हैं कि हाइपोफ्लोरेसेंस नॉर्मली फोबिया हाइपोफ्लोरेसेंस तो होता है, लेकिन अगर साइज इंक्रीज कर गया हाइपोफ्लोरेसेंस का, तो ऑलवेज सस्पेक्ट इस्केमिक मैक्युलोपैथी। अब नाउ वी कम टू द नॉर्मल एंजियोग्राफ। नॉर्मल एंजियोग्राफ में जिस तरह से बात कर रहे थे कि ये चार पैटर्न्स हैं मूवमेंट, ये मैं इसको बता देता हूं, ये इसका एक कलर फोटोग्राफ साथ में, उसके बाद फिर इसके अर्ली फेज होगा, अर्ली फेज के अंदर ये अर्ली आर्टेरियोवेनस डिपेंडिंग अपॉन पैथोलॉजी। अगर कोरोनरी फेज को मैंने पिकअप करना था तो ये मैं यही दूंगा, मैं इससे पहले की तस्वीर दूंगा वो 10-12 सेकंड्स की होगी, क्योंकि ये नॉर्मल थी, पेशेंट को एबनॉर्मलिटी नहीं थी, तो मैंने एवी फेज से स्टार्ट किया, अदरवाइज मैं इसको कोरोनरी फेज से ही स्टार्ट ले लूंगा अगर कोई पैथोलॉजी है। मिड फेज, लेट फेज, ये एक नॉर्मल है, ठीक है। नॉर्मल आपने जब भी फोटोग्राफ देखती है, इसमें दो तीन चीजें आप एफएफए करने से पहले हमेशा उसमें नोट करें, एक वेसल्स, और वेसल्स के फिर आगे कंटूर, वेसल्स के जो आपकी ये आर्टेरियोवेनस साइट्स हैं, जंक्शंस हैं, वो जंक्शंस को जरूर नोट करें, और फिर जो वेसल्स की आपकी जो थोड़ा सा कह लेंगे जो कर्व्स हैं, वो कर्व्स की स्ट्रेटनिंग या वो कर्व्स के एलिवेशन, ये दो तीन चीजें कलर फोटोग्राफ में हमेशा नोट कीजिएगा, फोबिया को, फोबिया के साइज को, फोबिया के टिप को, ये सारी चीजें हैं जो कलर फोटोग्राफ में एफएफए से पहले आपने नोट करनी है। पता है एक दोस्त पेशेंट जिसमें आपको कोई आइडिया नहीं हो रहा कि एबनॉर्मलिटी है क्या, तो ये चीजें आप पहले कलर फोटोग्राफ में नोट कर लेंगे तो आगे चलते फिर आपको आसानी होगी। सो दे आर नाउ वी गोना स्टार्ट विद डिफरेंट केसेस के जिसके अंदर आपको एफएफए दिखाएंगे। So, 81-year-old woman, she basically experienced abstracted iskid distortion metamorphopsia ke saath aayi. One week before, this was 618, vision thi in the left eye, and the fellow eye had counting finger visions. Ek aankh 618 hai, aur dusri aankh counting fingers ke saath aayi thi, aur jab usko dekha to uska subfoveal disform ek scar bana hua tha. So, this was the subfoveal disform. Ab yehi baat jisse start mein keh rahe the, arterial phase ke andar ye tasveer badi important hoti hai ki yahi pe aap dekhenge ye leakage. बल्कि एक कोरोनरी फेज में ही लीकेज ये शुरू हो चुकी हुई है। सो पेशेंट विद द एक्सपेक्टेड यहां पे ड्रूजेस होंगे करंट फोटोग्राफ में डेफिनेटली, इसमें जो कि आप सिर्फ एफएफए पे ज्यादा भी मैं एक्सरसाइज कर रहा हूं, तो ये आपका लेकिन अर्ली कोरोनरी आर्टेरियल फेज में ही अगर ये लीकेज शुरू हो चुकी है, तो ऑलवेज सस्पेक्टिंग योर माइंड दैट दिस इज बेसिकली अ न्यू वेसल, अ न्यू वेसल जो है ये कोरोनरी ही है, ठीक है।
So when you write it down or जब आप उसकी जो बना रहे होते हैं उसकी details में जब जा रहे होते हैं तो you always like it's a focal lacy oval area of relative hyperfluorescence surrounded by a hypofluorescent ring arrow. Hypofluorescence इसके आसपास जो है vessel के आसपास अमूमन edema होता है. Edema early stage में जब तक dye नहीं पहुंचेगी वो hypofluorescence again masking थोड़ी सी करेगा जिसकी वजह से आपको hypofluorescence शुरू में आएगी लेकिन end stage पे आगे जाके वो hypofluorescence filled up हो जाएगी और वो भी hyper में convert हो जाएगी. इसी में अगर आप ये देखें उसी में ये center वाली hypofluorescence तो increase की कि hypofluorescence खत्म हो गई है क्योंकि वो जो area जहाँ पे edema था वो भी अब fill up हो चुका है. So this is a sign of ये रिग्रेस यहाँ पे कर चुकी है. बाकी जो ऊपर आपके ये ड्रूजन्स हैं और ड्रूजन्स की वजह से भी कुछ मास्किंग है कुछ और एरियाज में वो आपको अप्रिशिएट हो रहा है लेकिन एक्टिव कोई लीकेज नहीं है. सर आर्गन बेसिकली ये डायोड सॉरी रेड जो है उस पर पुरानी बात है ये. अच्छा फिर ये दूसरा पेशेंट जी ये कुछ पेशेंट अब ये आगे कुछ स्लाइड है जो भी मैंने कहीं से ली थी स्टडीज में से. So this 76-year-old woman presented with a 2-month history of fluctuating distorted vision in the left eye. The left eye visual acuity was 660. The fellow eye revealed 612. Multifocal large confluent macular drusens were seen. Focal RPE clumping and no evidence of sub or intraretinal blood fluid and exudate. अब clinically जब आप इस तरह के patient को ये red free है. ये picture red free picture है जिसमें अभी कोई dye नहीं है red free जो है filter उसके साथ आपने ली हुई है हमने. जो इसमें वो दिखा रहे हैं कि ये आपका कोई डाई इसलिए नहीं है क्योंकि यू कैन अप्रिशिएट दैट देयर इज नो डाई विद इन द वेसल वॉल. यू कैन अप्रिशिएट द ड्रूजन्स ये आपके हेमरेजेस हैं कुछ एरिया में आपको जो नजर आ रहे हैं और कन्फ्लुएंट ड्रूजन्स जो है वो आपको लाइट एरो में ये कन्फ्लुएंट बिल्कुल इकट्ठे जो क्लंपिंग करके पड़े हैं. कन्फ्लुएंट ड्रूजन्स जो है देयर आर स्लाइटली चांसेस के वहां पे वो न्यू वेसल्स के बनने के चांसेस थोड़े ज्यादा होते हैं. लेकिन जब इस पेशेंट के एफएफए अगर आप देखें उस पेशेंट में जहां पे आपको ड्रूजन्स बेताशा होने के बावजूद यू कैन नॉट अप्रिशिएट एनी एक्टिव लीकेज ऑफ द डाय इवन इन द ये आरटीडी वीनस फेस है जिसमें आप देखें अगेन वेसल वॉल कैलिपर खाली है अंदर से लेकिन वॉल जो है वो अभी थोड़ी सी स्टेन हुई है. तो लेकिन इस लेवल पे पहुंचने के बावजूद देयर इज नो अप्रिशिएबल लीकेज इट मींस दैट इट इज अ टाइप ऑफ ड्राई एएमडी. There is no coronary vascularization. अभी तक इसमें नहीं है. So there is no need for intravitreal injection or कोई भी treatment भी ऐसे जब जरूरत इसमें नहीं है. So ये मेरा अपना patient था ये भी बल्कि recently हमारे पास आया. ये patient कहीं पे ना CRBO के तौर पे diagnose हुआ और CRBO की treatment इसको point of view से हमारे पास भेजा गया था पहले फ्री से कि इसको जाए intravit या इसका FFA करके intravitreal के लिए. अब ये जब आया और सारा कुछ इसको दिखाना चाहूंगा कि इस पर बेसिकली क्या था कि यहाँ पे हमने जब इसके एफएफए स्टार्ट करने से पहले जो क्लिनिकली भी देखा तो क्लिनिकली देखने में ये लगता है एक सीआरबीओ का ही पेशेंट था ब्रांच वेन इंट्रूजन का क्योंकि यहाँ पे ब्लूडेड था यहाँ से आगे वेनस शीथिंग भी हुई थी थोड़े से हेमरेजेस इधर पड़े हुए थे बाकी रेटिना इसका ठीक है बाकी कोई ऐसे क्लिनिकली पोस्टीरियर पोल कम से कम ठीक था. अब जब वो अगेन जैसा मैंने कहा इंपॉर्टेंट के आपने जब एफएफए करना शुरू करना है तो यू हैव टू एम्फसाइज यू हैव टू बी क्लियर अबाउट पेरिफेरी पेरिफेरी को आपने ध्यान में लाजमी रखना है इवन इफ द पेशेंट हैज अ पोस्टीरियर पोल डिजीज यू हैव टू डू एन एफएफए ऑफ द पेरिफेरी. अब इसी पेशेंट में जब हमने एफएफए ये ब्लड फ्री फिल्टर देखे तो ज्यादा अप्रिशिएट हो रहे हैं ये रेटिनल हेमरेजेस आपको नजर आ रहे हैं रेटिनल हेमरेजेस आपको ब्लैक हाइपो एरिया नजर आ रहा है डेंस एरिया है ये एरिया है कि जो हम सस्पेक्टेड ब्रांच में इंक्लूजन पर पहले थे और आगे इसकी जो वेन जो खाली नजर आ रही है शीथिंग हुई हुई है. एफएफए जब किया एफएफए में आप ये देखेंगे ये एफएफए के दौरान में कि एफएफए के ये मिड फेस है मिड फेस के बावजूद वहां पे फिल्म डिफेक्ट एज सच कोई भी नहीं आया ना अर्ली फेस में आया ना लेट फेस में आया जिसकी वजह से थोड़ा डाउट हो गया कि यार ये सीआरबीओ नहीं है ये जो हेमरेजेस पड़े हुए हैं ये इस अपनी डिजीज की एंटिटी नहीं है देयर इज सम अदर पैथोलॉजी आल्सो. जब हम उसकी पेरिफेरी में गए और पेरिफेरी का जब हमने इसके एंजियोग्राफी में तस्वीरें लेनी शुरू की तो आप ये एरिया जो देखे थे यहाँ पे आपको जो है कि एक्सट्रीम पेरिफेरी की एक तस्वीर है जैसे एक क्वाड्रेंट की मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे कि यहाँ पे आप नोट करेंगे कि इंटेंसिव किस्म की इररेगुलर
हाइपर फ्लोरेसेंस है जो के, और फिर उसके बाद बीच में पैची एरियाज है हाइपो फ्लोरेसेंस के, ये एरिया पैची हाइपो है, ये एरिया है जिससे मैंने कभी भी कहा कि ये नॉर्मल वेसल आ रही है, लेकिन एंड पे आते आते आप देखेंगे फजीनेस आ गई इसके अंदर और इसके आस पास आप देखेंगे तो हाइपो फ्लोरेसेंस ही सारा पड़ा है। This basically turned out to be a patient of Hill's disease with peripheral neovascularization and temporary dropouts, not in one eye but both of the eyes. अब vision इसकी good थी, but अब ये patient basically peripheralitis का patient था और CRB वगैरह कुछ भी नहीं था, लेकिन peripheralitis और इसका ये सिर्फ एक quadrant मैंने आपको दिखाया, शायद आगे नहीं है, तो इसमें चारों quadrants में basically ये picture थी, ये चारों quadrants के अंदर जो है इसके अंदर ये है neovascularization और हाइपोफ्लोरेसेंस और न्यू वेसल सारे ऐसे भरा पड़ा था बोथ आईज के अंदर, ही वाज अ यंग चाइल्ड अबाउट 45 50 इयर्स ऑफ एज एंड सो वी डिड अ पेरिफेरल लेजर इन बोथ ऑफ द आईज ऑफ दिस पेशेंट। इसी तरह ये पेशेंट आई थी हमारे पास के ये एक आंख में कुछ अर्सा पहले कहती थी जी 5 महीने पहले मुझे डिक्रीज विजन थी ब्रांच वेन ऑक्लूजन, उसको दूसरी आंख में ब्रांच वेन ऑक्लूजन की पेशेंट थी, ये नॉन पेशेंट थी ब्रांच वेन ऑक्लूजन की। अब आई 6 महीने बाद आई कि 6 महीने पहले मुझे दूसरी आंख में भी प्रॉब्लम हो गया लेकिन मैं आ नहीं सकी। अब वो आ नहीं सकी वाली बात बार खैर हमारे पास पहुंच गया, अब क्लिनिकली हमें देखने में तो नजर आ गया कि जी ब्रांच वेन ऑक्लूजन है। ब्रांच वेन ऑक्लूजन के अंदर यू हैव टू बी वेरी प्रिसाइज और स्पेशली अगर एक आध महीना गुजर गया हो तो उसमें स्पेशली यू हैव टू रूल आउट वेदर ब्रांच हो या सेंट्रल हो, वेदर इट्स इस्केमिक या नॉन इस्केमिक, ये बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि दोनों का पैटर्न डिफरेंट है, ट्रीटमेंट प्लान डिफरेंट है। नॉन इस्केमिक में आपने कुछ भी नहीं करना, इवन इफ यू कैन अप्रिशिएट सम वेसल्स को आपको लगता है कि क्लिनिकली देखने में लगता है कि जी आपके माइनर माइक्रो वेसल्स हैं बहुत सारी जो ग्रो कर रही है उस एरिया में जहां पे वेन ऑक्लूजन हुई हुई थी, इट्स नॉट नेसेसरी कि वो आपकी न्यू वेसल्स हो, दे टर्न आउट टू बी लूप वेसल्स, दे टर्न आउट टू बी शंट वेसल्स, वो बेसिकली अच्छी वेसल्स हैं, हमने उसको छेड़ना भी नहीं है, वो उसकी बेसिकली दोबारा री ग्रोथ में हेल्प कर रही है। सेकेंड जो इंपॉर्टेंट चीज है, दीज पेशेंट्स जो आपके जो वेन ऑक्लूजन इस्केमिक वाले हैं उनमें विजुअल एक्यूटी अमूमन बहुत डिस्टर्ब होगा, तो वो उनमें टेंडेंसी ज्यादा है कि उनमें आगे वो प्रॉब्लम आएगा। इसी पेशेंट की जब आप मैं पहले इसको बता देता हूँ, ये मैं उस पेशेंट डीआरडीओ की बात करता हूँ। अब इसका जब एफएफए किया क्लिनिकली देखिए आप इस एरिया में आपको थोड़ा अप्रिशिएट होता है कि ये जो हार्ट एफिलेट्स हैं, ये हार्ट एफिलेट्स हैं, कॉटनबॉल स्पॉट्स हैं, कॉटन। दूसरा clinically if you can appreciate a cotton wool spot then ischemia is always present. Cotton wool spot is a hallmark of ischemia, wahan pe definite dropout aa gaya aayega jo mujhe hai, so you have to differentiate between hard exudate and a cotton wool spot. Cotton wool aur hard exudate mein dekhe wo ek bada aapko thoda sa solid appearance de raha hai aur ye fluffy sa cotton ball ki tarah ki appearance de raha hai. Isi patient ka FFA dekhe to beech mein pure pure patches hain capillary dropout. क्योंकि अभी ये स्कीमिया तो है बट हो सकता है इसकी फिलिंग बाद में लूप वेसल्स या शंट वेसल्स बनते हैं, इसको फिलअप कर दें, जरूरी नहीं है। हमारा प्रॉब्लम ये है पेशेंट फॉलोअप पे आते ही नहीं, हमने एक बार देखा उसके बाद बुलाया, जैसे इसी पेशेंट की मैं बात कर रहा हूँ तकरीबन 4-5 महीने इसको इसी तरह लेके फिरती रही है कि जी मैं आ नहीं सकी, मैं ये नहीं हो सका, मैं वो नहीं हो सका, विजन मेरी थोड़ी कमजोर हुई हुई थी लेकिन मैं बस दूसरी आंख ठीक थी तो मेरा काम चल रहा था। अब जब आके किया तो इतना बड़ा इसकी है, इसका पैच वो नजर आ रहा है सारा है, विजन इसकी 60 थी, एंड यू कैन अप्रिशिएट देयर इज एडिमा एंड सम हाइपोफ्लोरेसेंस इन दैट एरिया, एंड फिर जी भी थोड़ा सा बड़ा हुआ। अब आइदर यू कैन जस्ट लेट इट गो, ऑब्जर्व हर महीने बाद उसको बुला के देखते रहे, कोई अगर न्यूवेसल का आपको शक पड़ता है कि कोई न्यूवेसल के पैचेस बन रहे हैं दोबारा आप फिर रिपीट कराएं और अकॉर्डिंगली पूरा क्वाड्रेंट इसका जो है इसका पीआरटी लेजर के साथ आप इसको भर दें। अदर अगर इफ यू थिंक दैट पेशेंट विल नॉट कम इनटू द फॉलो अप तो इट्स बेटर इस स्टेज के ऊपर भी, और एफएफए गाइडेड लेजर का फायदा ही सबसे बड़ा ये होता है कि यू डू नॉट हैव टू अप्लाई लेजर इन ऑल दोस नॉर्मल एरिया जो कि पड़े हैं, ये वो इस्केमिक एरिया जहां पे आपने बेसिकली मैं हमेशा का साथ देता हूं गुर्दा मिटाने का साथ तरीका, गरीबा नु मार दियो, इस्केमिया को मिटाने का साथ तरीका है कि इस्केमिया एरिया जो रेटिना का एरिया डिमांड कर रहा है कि मुझे ऑक्सीजन दो और मुझे उसको दोबारा रीजनरेट करो और उसको पूरा करने के लिए न्यू वेसल बनेगी उस एरिया को सड़ दो, जब वो सड़ जाएगा उसकी डिमांड कर that area would not demand for a new vessel to be formed in that area. So basically, ये आसान तरीका ये है। So अभी इसका plan है
इसको टाइम दिया हुआ है, इंशाल्लाह इसके पीआरपी का प्लान है, क्योंकि हमें नहीं यकीन कि ये पेशेंट दोबारा हमारे पास वापस आएगा। अच्छा, ये जो पेशेंट है, मैं वापस आता हूँ जी, 45-year-old फीमेल, लेफ्ट कैटरक्ट सर्जरी हुई, 5 महीने के बाद उसकी विजन ऐसे ग्रेजुअली डिक्रीज होती गई। जब हमारे पास आई तो विजन वाज अबाउट 636, अगेन FFA के ऊपर पेटलाइट, जिस तरह का पेटलाइट इज पैथोग्नोमिक फॉर स्टॉइड मैक्युलर एडिमा। अगेन अभी आप ये पैटर्न में देखें तो एवी फेज, जो इसका मिड एवी फेज ये चल रहा है, जिसमें दोनों वेसल्स भरी हुई हैं, लेकिन यहाँ पे एब्नॉर्मलिटी आपको पिक नहीं हो रही, ठीक है। ये जिस तरह मैंने बताया कि एंड स्टेज पे जब वेसल्स के ल्यूमेन के अंदर डाई ऑलमोस्ट फिनिश हो चुकी हो, अब आपको वो डाई होती फ्लोरेसेंस के साथ नजर नहीं आ रही अंदर, लेकिन डिस्क फ्लोरेसेंस को टेकअप कर जाती है, स्टेन कर देती है, जिसकी वजह से फ्लोरेसेंस डिस्क पे रहती है, और वो एरिया जो है ये तकरीबन 15 मिनट्स के बाद ये पेटलॉइड शेप जो है इसकी पेयर हुई थी इन दिस पेशेंट। सो ऑलवेज एक्सपेक्ट कि दिस पेशेंट में अगर आपको क्लिनिकली जो है पेशेंट की विजन इंप्रूव नहीं करती और कई दफा सिर्फ अल्टरनेट मैक्युलर रिफ्लेक्स के साथ आ रहा है और FFA के अर्ली फेजेस में भी कुछ नहीं आ रहा है इतना क्लिनिकली बहुत ज्यादा, तो उसको थोड़ा वेट करें, लेट इट गो अप टू 15 मिनट्स, 15 मिनट 16 मिनट पे जाके आपको इस तरह की पिक्चर अमूमन मिल जाती है। गोइंग अहेड, ये पेशेंट मिडिल एज मेल था, पेट खराब हुआ, वॉमिटिंग हुई, बहुत सीवियर वॉमिटिंग के बाद सडन लॉस ऑफ विजन की कंप्लेंट प्रेजेंट किया, जब एग्जामिन किया तो जनाब रेटिनल हेमरेजेस बहुत ज्यादा उसके आंख के अंदर ये अप्रिशिएट हो गए, पहले हम सस्पेक्ट कर रहे थे, अब ये अप्रिशिएट करना है, ये देखिए ये सारा एरिया हेमरेजेस का है, अब आया इट्स रेटिनल या सबरेटिनल वो FFA में पता लग गया, लेकिन FFA में अगर आप गौर करें वेसल ऊपर ल्यूमन आपको पूरा नजर आ रहा है, इट मींस ये जो हेमरेज है इट इज सबरेटिनल इन्वॉल्विंग टू सम एक्सटेंट अप टू द फोविया, तो ये सबरेटिनल हेमरेज हुआ और ये वो एक्सट्रीमली जो उसने अग्रेसिवली जो वॉमिट करता रहा उसके बाद उसको ये पेशेंट को कंप्लेंट करा। इसमें मैंने क्या देखा था, एक तो लेवल आपने देख लिया और यही जो हम बात करते थे, ये मास्किंग इफेक्ट है, दिस हाइपोफ्लोरोसिस इज नॉट ड्यू टू इस्केमिया, इट इज बेसिकली द मास्किंग इफेक्ट ड्यू टू दैट हेमरेज जो कि वहां पे प्रेजेंट। अच्छा, यहाँ पे आपको जो ग्रीन फिल्टर के अंदर ही आपको थोड़ा सा लेसी एरिया सब फोबियल ग्रोथ विद रिंग ऑफ सब रेटिनल हेमरेजेस यहाँ पे आपको नजर आ रही है रेड फ्री फिल्टर के अंदर, ठीक है जी, मोस्ट लाइकली दे आर न्यू वेसल्स एंड कोरोनरी न्यू वेसल्स, अगेन दिस इज ऑकर्ड AMD जिसके अंदर आपके ये सारा लेसी पैटर्न में ये सारा एरिया जो है ये कोरोनरी न्यू वेसल्स का है, साथ में हाइपोफ्लोरेसेंस है वो आपको अप्रिशिएट होना शुरू होता है, और जो सेंट्रल एरिया बीच में एरिया है कुछ एरिया आगे जाकर फ्लोरेसेंस में देखेंगे तो कुछ स्कारिंग भी इसमें हो चुकी है, क्योंकि ये फ्लोरेसेंस जैसा कहा था इसको टेकअप हो जाना चाहिए था, लेकिन अगर ये टेकअप नहीं हुआ तो दिस मोस्ट लाइकली एरिया इज अ स्कार्ड एरिया। स्कार जो है वुमन डिपेंड करता है कि स्कार वैस्कुलराइज है नॉन वैस्कुलर है, वो डाई को टेकअप करेगा या नहीं करेगा, उसके अकॉर्डिंगली हाइपर या हाइपोफ्लोरेसेंस के अंदर आएगा। ड्रूजन्स नॉट नेसेसरी, एवरी ड्रूजन इज नॉट बेड AMD और या उसमें हमेशा चांसेस नहीं है कि वो आगे जाके आपका बेड की तरफ जाएगा, तो इसमें अगर आपको ये नजर भी आ रहे हैं फजी बॉर्डर भी नजर आ रहे हैं तो FFA के ऊपर कई दफा उसके बावजूद यू डू नॉट फाइंड एनी लीकेजेस, भरा हुआ पूरा है पोस्टीरियर पोल इसका, बल्कि पोस्टीरियर पोल के ऑलमोस्ट ऑल द रेटिनस फिल्ड अप विद ड्रूजन्स, बट सिंस यू कैन नॉट अप्रिशिएट एनी न्यू वेसल्स कोरोनरी न्यू वेसल्स सो देयर इज नो नीड ऑफ ट्रीटमेंट एक्सेप्ट फॉर एंटीऑक्सीडेंट्स। लेट फेज तक आप जाते हैं लेकिन इसमें अगेन देयर इज नो हाइपोफ्लोरेसेंस और कोई एक्टिव CNV इसमें नहीं है। ये 40 साल के बाद या 40 साल की उम्र में कोई भी मेल अगर आपको आके जनाब हिस्ट्री देते हैं कि मेरी विजन पहले से थोड़ी सी कम हो गई है, जी मुझे पहले टीका लगता है एक आंख में थोड़ा सा कम हुआ, कुछ दिनों से कम हुआ है, और एक जब आप विजन एक्विटी करें तो वो 6-12 से 18 के दरमियान में विजन एक्विटी चल रही हो, ऑलवेज कंसिडर CSR, उसको जहन में जरूर रखें कि CSCR के साथ ही पेशेंट के मोस्ट लाइकली 40-50 की एज के दरमियान में थोड़ा सा एंग्जियस पेशेंट पर्सनैलिटी उसकी बैठ के जब वो आके बात कर रहा हो तो उसी से पता लग जाता है कि थोड़ा सा घबराहट वाला पेशेंट है, और वो आके थोड़ी देर कहेगा जी मुझे एक आंख से नजर कम हो गई है, खत्म नहीं कम हो गई है, और एग्जामिनेशन पे वो 6-12, 6-18 के दरमियान में ये विजन है, always suspect CSCR. CSCR में आपको जो क्लिनिकली नजर आता है कि फोटोग्राफ के अंदर यू कैन सी एन एलिवेटेड सर्कमस्क्राइब्ड एरिया, क्लिनिकली आपको कई दफा अप्रिशिएट होता है कई दफा नहीं भी होता। CSR के अंदर जो लीकेज है दैट इज रेटिनल
और अगर डिपेंड करता है अगर पिगमेंट एपिथेलियल में डिटैच है देन इट्स सबरेटिनल. जो लीकेज है वो दो तरह की होती है इसमें, या इट इज अ डॉट लीकेज है डॉट या ब्लॉट हाइपरफ्लोरेसेंस है, या वो लीकेज जो है दैट कैन बी अ स्मोक स्टैक. स्मोक स्टैक से मुराद आकर इस तरह धुआं ऊपर उठ के बादल ऐसे फैल रहे होते हैं चारों तरफ, या उस तरह की अपीयरेंस आ सकती है. तो ये दो पेशेंट्स की बेसिकली एफएफए है. ये आपको जो नजर आ रही है दिस इज अ डॉट और ब्लॉट वाली है लीकेज. ये डिपेंडिंग अपॉन कि कितना बड़ा एरिया इन्वॉल्व है उस सारे एरिया को वो फिल अप कर जाएगी. और ये दूसरी जो तस्वीर है जो आप देख रहे हैं इसमें आप देखें कि अर्ली फेज में अगर आप देखते हैं वो साइज इसका किस तरह का है लीकेज का, आगे जाएं तो वो पहले नीचे से ऊपर जाके ऊपर आके डोम ऊपर आके जो है ये डोम बड़ा हो जाए. लेकिन इसमें एक साइड ही ये दो है और ये जो बाकी बॉर्डर है ये बेसिकली उसका बॉर्डर है सारा उस सर्कमफेरेंस का, जहां पर ये वो पॉइंट है जहां से बेसिकली वो लीक कर रहे हैं. ये वो पॉइंट, ये पॉइंट और ऊपर वाला ये पॉइंट, ये दो पॉइंट आर वेरी इंपॉर्टेंट. बिकॉज अगर आप कई दफा फोकल लेजर में इफ यू वांट टू अप्लाई फोकल लेजर इन अ पेशेंट विद सीएसआर या अनट्रीटेड या वो पेशेंट जिसमें बार बार सीएसआर रिपीटेडली हो रहा है, तो यू वांट टू रूल आउट किस साइड पे वो लीकेज है, क्योंकि अगस्टन का कोई इतना रोल नहीं है सीएसआर में प्रैक्टिकली स्पीकिंग. सेल्फ रिजॉल्विंग है, ज्यादातर पेशेंट्स खुद ही ठीक हो जाते हैं विद इन स्पैन ऑफ 3 to 6 months में, अमूमन पेशेंट ठीक हो जाता है. प्रॉब्लम होती है ये ट्रीटमेंट आपने तब करनी है अगर रिपीटेडली होगा, एक दफा हुआ कुछ अर्से बाद दोबारा हुआ तो फिर आपको रूल आउट करना है कि किस पॉइंट से वो लीकेज आ रही है, उस पॉइंट को आपने ट्रीट करना है. सो यू हैव टू बी वेरी प्रिसाइज क्योंकि अमूमन ये पॉइंट फोबिया के आसपास ही है, तो यू हैव टू बी वेरी प्रिसाइज कि किस पॉइंट पे वो लीकेज आ रही है. तो इसमें अगर आप देखेंगे ये वो पॉइंट है क्योंकि और ये अर्ली फेज में ही आपको पिकअप होगा कि वो ये आपका बल्कि कोरोडल और आर्टेरियल फेज में ही ये पकड़ा जाएगा, ये वो पॉइंट है कि जहां से लीक आ रहा है शुरू हो रहा है. तो आइदर इस तस्वीर में जो कमाल है वो ये कि इसमें दोनों पैटर्न्स हैं, यू कैन इवन सी द डॉट और ब्लॉट एंड यू कैन इवन सी द स्मोक स्टैक पैटर्न जो कि ऊपर जाके ऐसे फैल रहा है. और ये जो एरिया सारा है ये वो उसका एरिया है कि जो उसकी बाउंड्री है सेंसरी रेटिना की डिटैचमेंट की, ये बॉर्डर है ये सारा एरिया है. अब इतना बड़ा एरिया देखने के बाद सबसे मुश्किल काम ये है कि यहाँ पे अगर आप सिंपल क्लिनिकली देखने के बाद ये नहीं बता सकते, ये अगर आप उसको कलर फोटोग्राफ में भी देखें तो ये एरिया थोड़ा सा जिसमें अगेन मैंने कहा कि वेसल्स के कंटूर को नोट करें. वेसल्स का कंटूर आपको थोड़ा सा डोम शेप होने की वजह से अपीयरेंस में आपको बता रहा होता है कि ये डोम जो है इंजेक्टेड एरिया है रेटिना का, यहाँ पे वेसल्स जो है वो कोई अंदर नीचे इसकी कोई ना कोई एबनॉर्मलिटी है. लेकिन कहाँ से लीक कर रहा है वो एफएफए के ऊपर ही आपको आइडिया होगा. सर्कुलर लॉस ऑफ विजन के साथ पेशेंट आया अबाउट 30-35 इयर्स ऑफ एज. क्लिनिकल पिक्चर ये उसका कलर फोटोग्राफिक पिक्चर, ये इसका रेड फ्री है. आई थिंक यू कैन क्लियरली अप्रिशिएट दिस इज ऑल एडिमेटस एरिया जो ऊपर तक जा रहा है, एडिमा है, थोड़ा सा इस्केमिक भी आपको लग रहा है. तो दिस बेसिकली वाज डायग्नोस एज अ केस ऑफ ब्रांच रेटिनल आर्टरी ऑक्लूजन. आर्टरी ऑक्लूजन किस तरह आपका अपना सेक्शन पिक्चर है बस ये आप ही देख सकते हैं. ये अगर आप जैसे देखें कि आर्टेरियल फेज में आर्टेरियल वेनस फेज ऊपर वाली वेसल्स को और नीचे वाली वेसल्स को दोनों को कंपेयर करें तो आपको नजर आएगा कि ऊपर वाली वेसल्स आर्टेरियल वेनस फेज शुरू हो चुका है, आर्टरीज भी फिल्ड है वेन्स भी फिल्ड है, लेकिन यहाँ पे वेन्स फिल्ड नहीं हुई क्योंकि यहाँ से आगे आर्टरीज को फिलअप होने दे रही. लेट फेज में ये वो पॉइंट है इसके लिए यहाँ पे एथेरोमा की वजह से उसके आर्टरी जो है वो आगे से ब्लॉक हो गई हुई थी और आगे वो नहीं जा रहा. सो केसेस तो बहुत है लेकिन अगला सेशन है जी अर्ली फेज के अंदर देखें तो ये कुछ एरियाज हैं जो पे आपको लगता है हाइपोफ्लोरेसेंट है, शायद वो स्कीमिया है लेकिन स्कीमिया नहीं है. अगर आप उसके साथ कलर के साथ कोऑर्डिनेट करें यहाँ पे हेमरेजेस पड़े हैं. तो ये जो हाइपोफ्लोरेसेंस है बेसिकली इट इज ड्यू टू द मास्किंग इफेक्ट नॉट ड्यू टू द वैस्कुलर स्कीमिया. लेकिन इसी पेशेंट की जब हम पोस्टीरियर पोल में ये देखेंगे वही मास्किंग इफेक्ट थोड़ा सा ज़ूम करके मैं दिखा रहा हूँ. बट जब अगेन पेरिफेरी जब गया पेरिफेरी में ये देखेंगे सारा हाइपोफ्लोरेसेंस मेजर वैसे नजर आ रही है लेकिन कैपिलरीज जो उसके आगे ब्रांचिंग है उसमें कुछ भी नहीं है, सारा हाइपोफ्लोरेसेंस. सुपीरियर व्यू है इसी पेशेंट का, ये इंफीरियर व्यू है उसी पेशेंट का, ये आप देखें मेजर वेसल आगे तक जा रही है बट आगे ब्रांचिंग नहीं है. नेजल व्यू खाली पड़ा है तो पोर्टल व्यू. सो पेरिफेरल सीवियर इस्केमिया दिस पेशेंट इज प्रोन टू एवरी दैट डेफिनेटली इज गोइंग फॉर फॉर स्टेज ऑफ पीडीआर. सो अर्ली ट्रीटमेंट इज रिक्वायर्ड इन दिस पेशेंट.
AMD wet type with hemorrhages, वो नजर आ रहे हैं और आपके अगेन hemorrhages throughout IPO ही रहेंगे क्योंकि वो masking कर रहे हैं. लेकिन इसके अंदर new vessel जो पड़ी हुई है ये वो साइड है जहाँ से मेन जो साइड पे लगती है न्यू वेसल, यहाँ पे क्रोडल न्यू वेसल वो इसी है. स्टोरेज कैपेबिलिटी मान अब मैं बस तस्वीर नहीं लेके गया, ये थोड़ा सा इसको डिटेल में बताना पड़ेगा अभी मैं एक्सप्लेन कर सकता है इसमें. एंटीरियर सेगमेंट एफएफए कैन आल्सो बी दिस इज दीज आर अ फ्यू केसेस जिसमें एंटीरियर सेगमेंट हमने एफएफए किया टू टू होता है. बस अगला आए तो मैं हो जाऊंगा सर. सर है मुझे पता ही नहीं है.